हेलो नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है हिना और मेरे किचन का नाम है डॉक्टर किचन। तो मैं आज आपको नेस्ट बनाना सिखा रही हूँ। थैंक यू। इससे पहले कि मैं शुरू करूँ, आप मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। थैंक यू। तो नेक्स्ट हम किस चीज़ का बना रहे हैं? आलू का, मटर का, शिमला मिर्च है, पुदीना है, सेवइयाँ हैं, ये मूली है और ये थोड़े से मसाले हैं। इसमें ये क्या नाम है, ज़ीरा, थोड़ा सा अमचूर पाउडर है, कुटी हुई मिर्चें, नमक, धनिया के थोड़े से मैंने पत्ते लिए हैं और इसमें मैंने ये कॉर्न फ्लोर के अंदर मैंने ये काली मिर्चें और नमक डाल के मिला के। तो ये मैं आपको तरीका बताती हूँ, देखते हैं किस तरह बनाते हैं हम इसको। ये मैंने आलू उबाल लिए हैं, इसमें से मैंने थोड़ी सी गाजरें कद्दूकश की हैं। थोड़ा सा मैं इसमें नमक डालूंगी यूँ करके। जब इंसान किसी चीज़ को कुक करे, तले, डीप फ्राइज करे, उसमें नमक डाले तो कम से कम ही जब्त करेगी। तो मैं इसमें नमक डाल देती हूँ, हल्का सा, मामूली सा। सारी चीज़ें उबली हुई हैं, पकाना आसान है। जैसे से उबाल ली थी चीज़ें। कोई भी सब्ज़ी घर में बचे, आप आलू उबाल के उसमें ये बना सकते हैं। इससे भी नहीं लगा दूँगी।
ये देखिए ना जी, कोई भी ऐसी चीज़ इसमें नहीं है, सब चीज़ें उबली हुई हैं। आप अपनी मर्ज़ी से भी कोई चीज़ शामिल कर सकते हैं, सब्ज़ी शामिल कर सकते हैं इसके अंदर। तो मैंने आलू के साथ यही चीज़ें शामिल की हैं, मटर, पुदीना, थोड़ी सी गाजरें मामूली सी, ये देखिए नाज़रीन, ये है घोंसला और ये मूली है जिसके मैंने ये अंडे बनाए। तो मैं इसमें रख दूंगी इन घोंसलों में। करके थोड़ी सी अंडे की गोल शेप देके मूली को इस तरह हम रख सकते हैं। बहुत आराम से बन गई। देखिए इससे पहले पुदीने के पत्ते साथ रख दें। घोंसले में इन्होंने पत्ते भी रखे होते हैं कि इनके अंडों को चोट ना लगे। मूली के अंडे हैं, देखिए छुपे हैं इसमें। इसके सर पे थोड़े से बाल भी होने चाहिए। इसका ये रिंग बनाने का सोच कि ये बनता है क्या? किसी टोकरी में